क्या तुमने सोचा जब भी कोई बंदा हमारे सामने योनिंग यानी जम्हाई लेता है तो उसे देखकर हमें जमाई क्यों आती है? मतलब भाई जितना भी रोको ये आ ही जाती है। तो देखो इस बवाल चीज को कॉन्टेजियस योनिंग बोलते हैं और इसके पीछे का रीजन है हमारे मिरर न्यूरॉन्स जो हमारे दिमाग के अंदर होते हैं। इसलिए जब भी हम किसी को जम्हाई लेते हुए देखते हैं तो हमारा दिमाग उस एक्शन को अपने मिरर न्यूरॉन्स के थ्रू रिफ्लेक्ट करता है जो दूसरों के एक्शन को कॉपी करते हैं। मतलब कि अगर कोई भी हमारे सामने जम्हाई लेता है तो हमारा दिमाग उसी एक्शन को अपनी बॉडी में मिरर कर देता है जिससे हमें भी ये जम्हाई नाम की बीमारी आ ही जाती है। और ये ज्यादा तब होता है जब हम किसी से इमोशनली कनेक्टेड होते हैं। तभी तो बोलता हूँ कि गर्लफ्रेंडों से दूर रहा करो।